सर्दियों में अदरक वाली चाय पीने के फायदे जानना चाहते हैं तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला है यह हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। इसमें एंटीवायरल प्रॉपर्टी पाई जाती है जिससे हमारी इम्यूनिटी को बहुत ज़्यादा अधिक मात्रा में बूस्ट करता है। दूसरा है यह हमारे पाचन में सुधार करता है। इसमें जिंजरोल पाया जाता है जो हमारी डाइजेशन सिस्टम को सुधारता है और हमें हमारी पेट की समस्याओं से निजात दिलाता है। तीसरा है सर्दी और खांसी से राहत। यह एंटीबैक्टीरियल होता है जो हमें खांसी से राहत दिलाता है और यह हमारे जो जमी बलगम है उसको बाहर निकालने का काम करती है। ऐसी ही इंटरेस्टेड वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।